2024 में चुनाव है, काहे के चुनाव है? लोकसभा का चुनाव है, किसे प्रधानमंत्री के तौर पर देखना चाहते हैं? हम बाकी नेता चोर हैं, पूरे सारे नेता चोर हैं। पे प्याज काट दिया। आप विपक्ष में कोई नाम ऐसा बता दो मुझे कि हम उसको पीएम बनाएंगे, हम उसको वोट दे देंगे। बताओ। हम क्यों बनाएंगे, जनता बनाएगी। तो हम जनते हैं ना, आप भी जनते ही हो। क्यों? मैं किसी को चाहता ही नहीं। जब पेट पे लात लगेगी तो पेट पे लात लगेगी तो क्या होगा भाई? सब जो ओला ओवर इतने बढ़ा दिए। अब तो मेरे ख्याल से ठुस रेड बटन राड खाली मैं वोट दूंगा ही नहीं। ये बताइए, केजरीवाल की सरकार है हाँ जी, और उनके मंत्री जेल में, भ्रष्ट है। किसी के पास गए आप कहने के लिए? हमें पूछता कौन है? गए कि नहीं गए? हमें पूछता कौन है? मैं भाई अरे गए क्यों नहीं गए? भाई पूछता ही नहीं है कोई, जाएंगे कहाँ से? नहीं, बिहार में अगर आपका सारा नीतीश कुमार की तरफ है तो उनके लिए बिहार ही काफ़ी है। उनमें वो क्षमता नहीं है जो वो पूरे इंडिया को संभाल पाए। 2024 में लोकसभा का चुनाव है। अब देखने वाली बात यह है किस तरीके से देश के प्रधानमंत्री के तौर पर किस नेता को जनता चुनती है। आज आम जनता के बीच में मौजूद है, आनंद विहार रेलवे स्टेशन पर मौजूद है। यहाँ पर लोग हैं, इनसे बातचीत करने की कोशिश करूंगा और जानने का प्रयास करूंगा कि 2024 में आने वाले लोकसभा चुनाव में जनता किसको चुनना चाहती है और किसे प्रधानमंत्री के तौर पर देखना चाहती है, कौन सा नेता किसकी नज़र में है। बातचीत करने की कोशिश करूँगा और जानने का प्रयास करूँगा। क्या नाम है आपका? राजू। ये बताइए कि 2024 में जो चुनाव आने वाला है, इसमें किस नेता को प्रधानमंत्री के तौर पर देखना चाहते हैं? मोदी को। मोदी को। क्या काम अच्छा लगता है मोदी का? भ्रष्टाचार खत्म कर रहा है। बाकी नेता क्यों नहीं? बाकी नेता चोर हैं, पूरे सारे नेता चोर हैं। सब चोर हैं? कहाँ से रहते हैं आप? दिल्ली से ही हैं जी। दिल्ली से हैं। अच्छा, यहाँ तो अरविंद केजरीवाल की सरकार है। अब केजरीवाल का भी देख लो, 2-2, 3-3 मंत्री अंदर जा रहे हैं, पता नहीं क्या बस हो रही है। क्या लगता है आपको? हमें तो लगता कोई भी सही नहीं है। जो आरोप लग रहे हैं केजरीवाल के मंत्री पर, क्या सही है? अब ये तो वही बताएंगे सही है या गलत है। आपकी नजर में क्या? अंदर कैसे गए हैं वो? सही आदमी अंदर थोड़ा जाता है। आपने वोट दिया था? मैंने वोट केजरीवाल को दिया था। उनके मंत्री अंदर चले गए। हाँ, अब देखो क्या होगा। जांच चल रही है। जांच चल रही है, वो ऐसे थोड़ा जाएंगे भाई साहब। अच्छा, सही है। सही होना चाहिए जांच। आओ बेटा। क्या नाम है आपका? नरेंद्र कुमार। कहाँ रहते हैं? दिल्ली में। क्या करते हैं आप? मैं टेम्पू चलाते भाई। टेम्पो चलाते हैं? किसकी सरकार चाहते हैं? है 24 में? अभी तो भैया इसी की चल रही है, केजरीवाल की चल रही ना। अरे लोकसभा में प्रधानमंत्री के तौर। मोदी के अलावा और कोई नहीं है। अच्छा, केजरीवाल क्यों नहीं? मोदी अपनी जगह है, केजरीवाल अपनी जगह है। मोदी राज्य में है वो कि केजरीवाल राज्य में है, मोदी पूरे भारत में है। अच्छा, केजरीवाल को आपने बनाया है मुख्यमंत्री? उसने मेरी गाड़ पे प्याज काट दिया। क्या कर दिया? लेडीज फ्री कर दी। हाँ भाईजान कुछ बोलो ना। हाँ बताइए, आप बताइए। लेडीज फ्री कर दी, ऑटो में कोई बैठता नहीं, ऑटो वाले परेशान है। समझे परेशानी क्या? अगर चार लेडीज खड़ी होंगी तो जो कहेंगी मेरे केजरीवाल भैया की बस आ रही, मैं तो उसमें जा रही हूँ। ऑटो में कोई बैठता नहीं है। सीएनजी का दाम इतना ज़्यादा बढ़ा दिया, हम लोग वैसे ही बहुत परेशान हैं। अब केजरीवाल को हम दिल्ली के ऑटो वाले कोई तो वोट देगा नहीं। अच्छा। हाँ जी। अरे ऑटो वाले परेशान क्यों हो गए? परेशान क्यों? जब पेट पे लात लगेगी तो पेट पे लात लगेगी तो क्या होगा भाई? सब जो ओला ओवर इतने बढ़ा दिए हैं, बैटरी रिक्शा इतना कर दिया जिसको गांव में अलाउड है, गलियों में अलाउड है, मेन रोड पे चल रहे हैं। नहीं चल रहे, ये तो आपने भी देखा होगा। ओला तो बैन कर दिया ना सरकार ने दिल्ली में। ओला कहाँ चल रहे हैं कुछ दिनों से? नहीं चल रहे, वो देखो लेन लगी पड़ी है। 5 लाख ओला है दिल्ली के अंदर। बाइक ओला की बात करें। बाइक ओला बंद कर दी ना, बाइक ओला बंद कर दी। कोई बंद नहीं हुई, यहाँ पे डेली आती हैं, डेली सवारी आती है, डेली। क्या नाम है आपका? सर मुकेश। 2024 में लोकसभा का चुनाव है, किसे प्रधानमंत्री के तौर पर देखते हैं? नेता कौन? पीएम मोदी। दूसरा क्यों नहीं? और कोई सर ऑप्शन नहीं कोई? राहुल गांधी। अगर विपक्ष कोई पार्टी अगर है ना, कोई ऑप्शन एक कोई नाम बता दो मुझे कि हम उसको पीएम बनाना चाहते हैं। एक नाम बता दो हमारे को। राहुल गांधी क्या करेंगे? वो पप्पू सर। आप विपक्ष में कोई नाम ऐसा बता दो मुझे कि हम उसको पीएम बनाएंगे,
हम उसको वोट दे देंगे, बताओ। हम क्यों बनाएंगे, जनता बनाएगी। तो हम जनते हैं ना, आप भी जनते ही हो। बिल्कुल। विपक्ष को एक ऐसा नाम बता दे पीएम के लिए कोई, क्या हम उसको वो करेंगे। आप तो जनता के बीच में जाते अरे राहुल गांधी ने पैदल यात्रा निकाली, पूरे देश में भ्रमण किया और उन्होंने लोगों को जोड़ा, क्या प्रभाव नहीं पड़ेगा आपको लगता नहीं? नो सर, नो नो, कोई प्रभाव नहीं सर, नो। इसका कोई एग्जाम्पल नहीं सर, इसका कोई नो एग्जाम्पल। अच्छा। हाँ, जो व्यक्ति अगर कहता हो ये चील ऊपर क्यों घूम रही है, इनको रोजगार क्यों नहीं मिला, पक्षी को, चील को रोजगार मिलता है। जो व्यक्ति अगर यूं कह रहा हो कि आलू डाल के सोना निकाला जाए, आलू में कोई सोना निकल सकता है? आप बताइए मुझे, आलू में डाल के कभी सोना निकला कभी? आप बताइए। वो तो अडानी कह रहे हैं कि भाजपा अडानी के पीछे चल रही है। ये अडानी ना मोदी से पहले की है, ये ऊपर चढ़ाव शेयर वजह तो होता रहता है, इसकी कोई बड़ी वाली बात नहीं है। कहाँ रहते हैं आप? सर मैं ही रहता हूँ नंद नगरी। अच्छा, यहाँ पर किसकी सरकार है? यहाँ केजरीवाल की। अच्छा, केजरीवाल को क्यों नहीं समझ रहे हैं आप प्रधानमंत्री बनने लायक? सर देखो, एक सेंट्रल और एक स्टेट, उसमें बहुत फर्क होता है। सेंट्रल में मोदी चाहिए हमारे को, मोदी में योगी बाबा चाहिए। सेंट्रल में मोदी, केजरीवाल को स्टेट है। अगर हमको देश को आगे बढ़ाना है, हमको मोदी को ही चाहिए, और बेस्ट नो कोई वेरिंग, नो कोई बात। ओके। क्या नाम है? मेरा नाम क्या नाम है आपका? युवा नाम भगत सिंह। ठीक है, ये बताइए 2024 का चुनाव है, कौन सा नेता है आपकी नज़र में पीएम बनने लायक, पीएम मोदी को छोड़ करके? पीएम मोदी को योगी है जी। योगी, ये कौन है? योगी आदित्यनाथ। ठीक है, ठीक है, हाथ छोड़ दीजिए। हाँ, आप बताइए, बोलो। कहाँ रहते हैं आप? मैं करावन नगर में। ये कहाँ, दिल्ली में है? हाँ, दिल्ली में। यहाँ पर केजरीवाल की सरकार है। हाँ। वोट दिया था आपने? किसको? केजरीवाल को वोट दिया था? नहीं दिया। अच्छा, सीएम कैसे बन गए? सीएम अब मुझे क्या पता कैसे बन गए। हाँ, वो उससे पूछो जो फ्री चला रहा है। हाँ। क्या नाम है आपका? कपिल, कहाँ रहते हैं? दिल्ली, शाहदरा। अच्छा, क्या करते हैं आप? ऑटो चलाते हैं। ऑटो चलाते हैं। अच्छा, ये बताइए कि 2024 का जो चुनाव है, लोकसभा का चुनाव आने वाला है, 2024 करीब है बिल्कुल, कौन सा नेता है आपकी नज़र में जो पीएम बनने लायक है? मोदी जी हैं। अच्छा, बिल्कुल। केजरीवाल क्यों? केजरीवाल तो हो नहीं सकते कुछ, अभी उनकी धांधली नहीं चल रही है, आदमी सारे अंदर जा रहे हैं एक करके। आपने वोट दिया था? मैं तो मोदी को कट्टर मोदी हूँ, वो तो पक्के वाला शुरू से ही। अच्छा, क्या अच्छा लगता है? क्या अच्छा लगता है, क्या बुरा लगता है आपको, बताइए आप। आप बताइए। नहीं, आपको क्या बुरा लगता है? हमें बुरा नहीं लगता, आप बताइए। मैं क्या बताऊँ, बताओ आपको बुरा क्या लगता है, बताओ। अरविंद केजरीवाल जो जिसकी सरकार है दिल्ली में, इनके मंत्री लगातार जेल में जा रहे हैं, क्या कहेंगे? मैं कुछ नहीं कहूँगा, मैं क्यों कुछ कहूँ, बगैर कुछ कहे अंदर जा रहे हैं वो, मैं क्यों कुछ कहूँ। ठीक है, यहाँ पर देखा किस तरीके से लोग हैं जिनका साफ तौर से कहना है कि देश के प्रधानमंत्री के तौर पर पीएम नरेंद्र मोदी ही बेहतर है। और भी कुछ लोग हैं यहाँ पर जो यहाँ पर यात्री हैं, उनसे भी बातचीत करने की कोशिश करूँगा और जानने का प्रयास करूँगा कि 2024 का जो चुनाव है, इसमें कौन सा नेता इस देश के लिए परफेक्ट रहेगा, और जो पीएम नरेंद्र मोदी के बाद किसी और कोई ऐसा नेता है लोगों की नज़र में जो पीएम बनने लायक है। बातचीत करने का प्रयास करता हूँ और कुछ जानने की कोशिश करूँगा। युवा है, युवा से बातचीत करने की कोशिश करूँगा। क्या नाम है आपका? क्या नाम है आपका? शुभंकर जैना। कहाँ से आए हैं? बंगाल से। बेंगलोर से आए हैं? हाँ। यहाँ कहाँ रहते हैं? बंगाल से। यहाँ कहाँ आए? करोल बाग में। अच्छा, घर है आपका? हैं? घर है आपका? हाँ। अरे घर तो होगा ना, कमरा तो होगा ना। हाँ, कहाँ से आए हैं? बंगाल से। क्या करते हैं? वेस्ट बंगाल से काम करने के लिए आए। यहाँ पे काम करने के लिए आए? हाँ। वहाँ पे किसकी सरकार है? हाँ? किसकी सरकार है वहाँ? ममता की। ममता की सरकार है। देश के प्रधानमंत्री के तौर पर किस नेता को देखना चाहते हैं पीएम नरेंद्र मोदी के बाद? अभी तो जो है वही अच्छा है। देखो, देख रहे हैं किस तरीके से यहाँ पर जो लोग हैं, इनका साफ तौर से कहना है कि देश के प्रधानमंत्री कौन है इसके बारे में भी लोगों को पता नहीं है। और भी कुछ लोग हैं यहाँ पर, इनसे बातचीत करने की कोशिश करूँगा और जानने का प्रयास करूँगा। क्या नाम है आपका? राजपाल नाम मेरा। कहाँ रहते हैं? जोशी कॉलोनी पड़गंज। क्या करते हैं आप? ओला उबर गाड़ी चलाता हूँ। ओला चलाते हैं? अच्छा, 2024 में चुनाव है, पता है आपको? हाँ। किसे प्रधानमंत्री के तौर पर? मोदी जी बनेंगे, और कौन बनेगा? अच्छा, राहुल गांधी क्या करेंगे? पता नहीं भैया उनकी, केवल मोदी जी की बात करो, है ना। शुरू से बोल देना, शुरू से क्या करा उन्होंने, किसने? हाँ, कराया नहीं कराया, मोदी जी बनेंगे। मोदी ही बनेंगे, दूसरा नहीं बनेगा? और किसी का नाम ही नहीं है भाई कहीं तक भी। अच्छा,
हाँ तो देख रहे हैं किस तरीके से यहाँ पर लोगों का जो कहना है, एक ही बात निकल कर सामने आ रही है कि पीएम नरेंद्र मोदी ही देश के लिए बढ़िया। 2024 में चुनाव है, काहे के चुनाव है? लोकसभा का चुनाव है, किसे प्रधानमंत्री के तौर पर देखना चाहते हैं? हम ड्राइवर आदमी होने चाहिए कोई सा भी। क्यों? हमारे राहुल गांधी को, नहीं है। राहुल गांधी को, क्यों? क्यों? मैं किसी को चाहता ही नहीं। हमारे अपने बंदे होने चाहिए बस खाली। हमारा कोई केजरीवाल को हमने वोट दिया था पूरा का पूरा, ठीक। सारे ऑटो वालों ने यहाँ से लेकर वहाँ तक बैरिकेड फ्री करवाए, उसके सारे जो एडवर्टाइज जो भी थी सारी फ्री करवाई। उसके बाद करा CNG साले 45 थी, ठीक है, आज 80 हो गई है। किराया कहीं से कहीं तक नहीं है। वोट तो आप लोगों ने ही दिया था ना। क्या करा था भाई? कह रहा तो हम क्या करें, मोदी को भी दिया हमने तो मोदी ने हमारे साथ क्या करा भाई? उनने भी कुछ नहीं करा। और किसको देंगे? अब तो मेरे ख्याल से ठुस रेड बटन राड खाली, मैं वोट दूंगा ही नहीं। 2024 में चुनाव आ गया है, सोच लीजिए किसको देना है। अरे पूरे आने वाले वोट खत्म करवा दूंगा। और बोलो सारे अभी नारे लगवाऊं सबों से, वोट खत्म तो वोट खत्म। वोट नहीं देंगे? नहीं भाई साहब, किसी को भी नहीं देना। अब ये हमारे लिए कोई भला करता ही नहीं, ना मोदी करता है ना कोई करता। किसी के पास गए आप कहने के लिए? हमें पूछता कौन है? गए कि नहीं गए? हमें पूछता कौन है? मैं भाई अरे गए कि नहीं गए? भाई पूछता ही नहीं है कोई, जाएंगे कहाँ से? भैया ये कह रहे हैं वोट ही नहीं देंगे, आप कह रहे हैं पीएम नरेंद्र मोदी ये भी नहीं देगा। प्रधानमंत्री यही हाँ बिल्कुल साहब, बिल्कुल बनेंगे, बिल्कुल PM मोदी बनेंगे भाई साहब। बनेंगे। कह रहे हैं वोट ही नहीं देंगे हम। तो हमारा भाई है, मजाक कर रहा है अभी। मजाक कर रहे हैं? हाँ वोट ही नहीं देंगे? बिल्कुल भाई वोट देगा भाई। बीजेपी का आदमी है। हाँ कौन बनेगा प्रधानमंत्री? PM मोदी। क्या नाम है आपका? मेरा नाम कुंवरपाल है। कहाँ रहते हैं? ये तो शिवपुरी रहता हूँ मैं। यहीं रहते हो? हाँ जी, 24 में चुनाव है, पता है? मालूम है सर, मोदी को वोट देंगे हम तो। मोदी को देंगे? हाँ जी सर। अच्छा, मोदी में क्या अच्छा लगता है? अच्छा लगा, माली अच्छा विकास करा था मैं। विकास हो रहा है। अच्छा ही अच्छा। तो क्या हो रहा है? अब मैं पैसा दिया, 2.5 लाख रुपया दिया था, और वो पेंसिल दिलवाया था गरीब आदमी के लिए। 2.5 लाख मिले आपको? मिले थे सर हमको, कब मिले थे? और काफ़ी दिनों को 2 साल करीब हो गई। अपने गाँव में मकान बनवाया था हमने, इसलिए। आई सर। देख रहे हैं किस तरीके से जो लोग हैं यहाँ पर, इनका साफ तौर से कहना है कि पीएम नरेंद्र मोदी ही देश के लिए बेहतर है और यही देश के प्रधानमंत्री के तौर पर होंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा। यहाँ पर जो लोग हैं साफ तौर से देख सकते हैं, ये रेलवे स्टेशन है जहाँ पर मैं मौजूद हूँ, आनंद विहार का रेलवे स्टेशन है। साफ तौर से जितने भी लोगों से मैंने बातचीत की, उनका साफ तौर से एक ही चीज़ कहना है कि 2024 में पीएम नरेंद्र मोदी के बाद पीएम नरेंद्र मोदी को ही प्रधानमंत्री के तौर पर देखना चाहते हैं। 2024 में लोकसभा का चुनाव है, देश की जनता किसे प्रधानमंत्री के तौर पर देखना चाहती है, कौन सा ऐसा नेता है जो लोगों की नज़र में पीएम बनने लायक है। बातचीत करने की कोशिश करूंगा और जानने का प्रयास करूंगा कि कौन सा नेता है लोगों की नज़रों में जो देश का प्रधानमंत्री 2024 में बनेगा। बातचीत करने की कोशिश करूंगा। क्या नाम है आपका? सुजीत कुमार। कहाँ रहते हैं आप? बिहार के रहने वाले हैं। बिहार के रहने वाले हैं। अच्छा ये बताइए, लोकसभा का चुनाव है 2024 में, किसे प्रधानमंत्री के तौर पर कौन सा नेता है जो आपकी नज़र में है? नरेंद्र मोदी। नरेंद्र मोदी क्या? हाँ जी, इनका काम अच्छा लगता है। जैसे जितना हाईवे का प्रोजेक्ट है, अभी मैं हाल फिलहाल गंगा जमुना एक एक्सप्रेस वे पे होकर आया हूँ। ये सब जो दिख रहा है, ये सब लग रहा है कि देश में कुछ काम हो रहा है। अच्छा इसमें जब पीएम नरेंद्र मोदी के बाद दूसरा नेता कौन सा है? कोई नेता आपकी नज़र में? राहुल गांधी। राहुल गांधी पीएम बनने लायक? नरेंद्र मोदी को अगर 100% है तो राहुल गांधी को 5% है बस। जब 5% पे पीएम बना देंगे? बना नहीं देंगे। उनके बाद अगर कोई दिखेगा तो वही दिखेगा, और तो कोई दिख नहीं रहे हैं। अच्छा, ये आपके बिहार में कोई नेता नहीं है क्या पीएम बनने लायक? नहीं, बिहार में अगर आपका सारा नीतीश कुमार की तरफ है तो उनके लिए बिहार ही काफ़ी है। उनमें वो क्षमता नहीं है जो वो पूरे इंडिया को संभाल पाएँ। अच्छा, सरकार क्या करे ऐसा 2024 में कि जनता के लिए कुछ अच्छा हो? सरकार महंगाई पर थोड़ा ये करे, और जितना भी मार्केट में ऊपर नीचे हमेशा होता रहता है, एक अनसर्टेनिटी जो बना हुआ है, उसको थोड़ा सा स्टेबल कर दे कि लोग को लगे कि नहीं सरकार है मेरे लिए। इसमें कहाँ जा रहे हैं आप? जी, मैं तो फ़िलहाल तो मैं रह रहा हूँ दिल्ली में। यही रहते हैं? हाँ जी, फ़िलहाल तो दिल्ली यही में तो केजरीवाल की सरकार है और केजरीवाल के मंत्रियों पर आरोप लग रहे हैं और जेल में 2 मंत्री हो गए, क्या कहेंगे? नहीं, अब ये जो आरोप है, इस आरोप के विषय में खुल के कहना थोड़ा मुश्किल है, क्योंकि कुछ समझ में नहीं आ रही है कि क्या सही है क्या गलत है इसमें। पर लेकिन जो भी दिख रहा है, क्योंकि ईडी और सीबीआई का जो छापा है वो थोड़ा सा मतलब कसौटी पे खड़े नहीं दिख रहे हैं। जहाँ विपक्षी हैं इस गवर्नमेंट का, वहाँ ही पड़ रहा है। ये एक देखने में आ रही है। मैं नरेंद्र मोदी का प्रशंसक होने के बावजूद भी ये मुझे दिख रही है कि ये सीबीआई और ईडी का जो भी छापा है ये थोड़ा सा बाइस्ड होकर हो रहा है। इसलिए इसमें थोड़ा सा मुश्किल है कहना कि ये केजरीवाल के सारे मंत्री गलत ही हैं। अच्छा, ये मेरा पर्सनल सोच है। ये सही है? नहीं, ये
ये कहना, ये सही कहना भी, अगर वो 100% सही रहते तो ईडी सीबीआई वहाँ तक पहुँच पाते भी नहीं। कुछ ना कुछ होगा, ऐसा हो सकता है इसमें, पर लेकिन सारे जैसे अभी जो कर्नाटक में जो पकड़ा एक विधायक के पास इतना पैसा, उनके पास अगर सीबीआई और ईडी पहुंच जाती तो लगता है कि नहीं ये काम कर रही है, ये इनके जब सब कोई बराबर है, पर ऐसा तो दिखा नहीं। चलिए ठीक है, और भी कुछ लोग हैं, बातचीत करने की कोशिश करूँगा। क्या नाम है? नीतीश शर्मा। कहाँ से आए? यूपी से। कहाँ जा रहे हैं? जा रहे अभी नोएडा। नोएडा जा रहे हैं? हाँ जी। नोएडा भी तो यूपी में है। हाँ तो यूपी में तो यूपी ही बोला ना मैं, इसलिए। ये बताइए, चुनाव है 2024 में, किसे प्रधानमंत्री के तौर पर देखेंगे? जी हम तो नरेंद्र मोदी जी को देखना चाहेंगे। दूसरा नेता? दूसरा नेता अपना राहुल गांधी। ये क्या करेंगे? राहुल गांधी मतलब यह है कि मतलब कि कुछ कर सकते हैं, भले किसी को लगे या ना लगे, लेकिन ऐसा है कि कुछ ना कुछ कर सकते हैं राहुल गांधी। हाँ, लेकिन ये भविष्य अभी देखो फिलहाल में तो नरेंद्र मोदी के जैसा कोई अभी ना है। अच्छा, क्या नाम है आपका? कमलेश प्रसाद। कहाँ रहते हैं आप? मदनपुर। अच्छा, ये बताइए 2024 में लोकसभा का चुनाव है, प्रधानमंत्री के तौर पर कौन सा नेता है? मोदी। अभी तो भैया राहुल गांधी कह रहे थे। राहुल गांधी नहीं। राहुल गांधी नहीं? क्या अच्छा लगता पीएम? सारा ही सब बढ़िया है। क्या काम किया उन्होंने? सारा ही काम किया, क्या नहीं काम किया। कुछ बता दीजिए, जनता जाने। हर किसान के खाते में 2000 आता है, फ्री सिलेंडर मिल गया, राशन फ्री मिल रहा है, ट्रेनें अच्छी हो गई, रोडें अच्छे अच्छे बन रहे हैं, सब कुछ बढ़िया हो रहा है। दिल्ली में रहते हैं ना आप? हाँ दिल्ली में रहता हूँ। अच्छा, ये बताइए केजरीवाल की सरकार है। हाँ जी। और उनके मंत्री जेल में। भ्रष्ट है। वोट नहीं दिया आपने? आपको नहीं, मैंने तो दिया, लेकिन आपको आप तो लेके माइक खड़े हो, लेकिन आपको मैं चुन दूंगा तो आप चोरी करोगे तो आप चोर हो, नहीं तो ईमानदार हो। अच्छा, तो आपने वोट दिया, आप पछता रहे हैं? पछता रहे हैं बिल्कुल। तो आप क्या चाहते हैं? मैं तो बदलाव। अभी तुरंत बदलाव? नहीं, टाइम आएगा तो। अच्छा, टाइम किसको आएगा लाएंगे? जब समय बताएगा। चलिए ठीक है, और भी कुछ लोग हैं, इनसे भी जानने की कोशिश करूंगा। देख रहे हैं किस तरीके से लोगों के मन में बस एक ही चीज़ है कि पीएम नरेंद्र मोदी के बाद भी पीएम नरेंद्र मोदी, एक नाम निकल कर आया जो राहुल गांधी के लिए बोला गया है, लेकिन और दूसरी बात की जाए तो दूसरा कोई भी शख्स नहीं है जो बोलने के लिए तैयार है। और भी लोग हैं, बातचीत करने की कोशिश करूँगा। क्या नाम है आपका? TMD साहिल। कहाँ रहते हैं? बिहार में रहते हैं? अच्छा, ये बताइए, चुनाव आने वाला है 2024 का, पता है ना? कौन सा नेता है आपकी नज़र में पीएम बनने लायक? हमारे नज़र में तो फिर से हम चाहेंगे कि मोदी जी हमारे। क्या काम करते हैं आप? जी हम एजुकेशन लाइन में जुड़े हैं, एजुकेशन इंजीनियरिंग का। अच्छा जी। ये बताइए कि दिल्ली में रहते हैं? जी। अच्छा, अभी मैं दोस्तों के साथ मिलने आया हूँ यहाँ पे। जी। तो देख रहे हैं किस तरीके से जो लोग हैं, इनका साफ तौर से कहना है पीएम नरेंद्र मोदी के बाद ही पीएम नरेंद्र मोदी को ही देखना चाहते हैं। और भी लोग हैं यहाँ पर, इनसे भी जानने की कोशिश करूँगा और समझने की कोशिश करूँगा कि क्या कुछ है 2024 को लेकर, तैयारियाँ चल रही हैं, क्या लोगों के मन में है, क्या जनता चाहती है। क्या नाम है आपका? सत्यप्रकाश यादव। कहाँ रहते हैं? बरेली। जी हाँ। यूपी। जी। अच्छा, ये बताइए 2024 में चुनाव है, तो कौन सा नेता है आपकी नज़र में पीएम? फिलहाल तो योगी। हाँ, वो तो मुख्यमंत्री है ना। बरेली का नेता पूछ रहे हैं आप क्या? नहीं, पीएम नरेंद्र मोदी, देश का प्रधानमंत्री। दूसरा कौन? दूसरा कोई नहीं है फिलहाल। बनना चाहे, कौन सा नेता है आपकी नज़र में, है कोई दूसरा? फाइट में ही नहीं है कोई। राहुल गांधी लोगों ने बताया अभी। अब राहुल गांधी बताया, देखते हैं क्या होता है। आप किसको देंगे? हम तो मोदी जी को ही वोट देंगे। अच्छा, बहुत पहले से वो मोदी जी के भक्त हैं? नहीं, भक्त नहीं है। कुछ काम कहते हैं इस पार्टी के गलत हैं, जिसको हम क्रिटिसाइज भी करते हैं, लेकिन कुछ काम ऐसे हैं जो ये बहुत बढ़िया कर रहे हैं। कौन से काम है जो अच्छे लगते हैं? भाई जैसे देखिए, आवागमन के लिए रोड है, फ्लाईओवर वगैरह जो बनना है हमारे देश में, वो जगह जगह को आपस में जोड़ने के लिए तो बनना है। अच्छा, यात्रा में आसानी है, बहुत सी चीज़ों में आसानी है, कई चीज़ों में परेशानी भी है। राहुल गांधी ने आरोप लगा दिया कि अडानी के साथ मिलकर बैठक उठक होता है, अडानी को पैसे भेजे जाते हैं, क्या है ये? देखिए, आरोप तो ये है, राहुल गांधी अगर प्रधानमंत्री होंगे तो उन पर भी कोई ना कोई लगाएगा ये। ठीक है, आरोप लगाना अलग चीज़ है। और आरोप क्या है, बीजेपी जो भी कर रही है उसमें कुछ काम बहुत बढ़िया है, लेकिन कुछ काम ऐसे हैं जो बीजेपी को नहीं करना चाहिए। चलिए ठीक है, और भी कुछ लोग हैं, इनसे भी जानने की कोशिश करूंगा कि क्या कुछ है 2024 के चुनाव को लेकर, क्या जनता किसको चुनना चाहती है, कौन सा नेता जनता की नज़र में है, और जानने की कोशिश करेंगे और समझने का प्रयास करेंगे कि क्या कुछ है और क्या चीज़ें हैं। कहाँ से आ रहे हैं? तो मैं दिल्ली से आ रहे हैं। किसकी सरकार है यहाँ पे? अरविंद केजरीवाल की। अच्छा, 2024 का चुनाव है। मेरा घर यहाँ पे नहीं, मैं बिहार। हाँ है? बिहार से हूँ मैं। बिहार से हो? बिहार में किसकी सरकार?
बिहार नीतीश कुमार की। पीएम किसे देखना चाहते हैं? नरेंद्र मोदी। दूसरा नहीं? दूसरा अगर होगा तो अरविंद केजरीवाल ऐसा होना चाहिए, लेकिन आए उनके मंत्री तो जेल जा रहे हैं। कोई बात नहीं है। नहीं फिर भी चाहते हैं एकदम। तो देख रहे हैं किस तरीके से जो लोग हैं, इनका साफ तौर से कहना मंत्री भले ही जेल जा रहे हैं लेकिन अरविंद केजरीवाल प्रधानमंत्री के तौर पर होना चाहिए। क्या नाम है आपका? बर्फ। कहाँ रहते हैं? राजेंद्र प्लेस। अच्छा ये बताइए 2024 में लोकसभा का चुनाव है, कौन सा नेता है आपकी नज़र में? आपकी नज़र में कौन सा नेता है? नेता कौन सा है आपकी नज़र में? नेता मैं नहीं देखता, ये देखता है। नेता कौन सा है पीएम बनने लायक? पीएम बनने लायक? पीएम तो यार नरेंद्र मोदी बनेंगे, फिर से बनेंगे। और राहुल गांधी क्या करेंगे? वो कुछ नहीं करेंगे, वो कह रहे हैं हम बन जाएंगे। कंपटीशन भी नहीं बढ़ा पा रहे बेचारे। हाँ, वो तो कह रहे हैं अडानी के साथ पीएम नरेंद्र जोड़ो यात्रा हुई, कुछ कर पाए नहीं कर पाए। मेरे वोट दिए ना भारत तो उन्होंने जोड़ दिया, लेकिन जो काम मेन काम था वो तो कर ही नहीं पाए। क्या था मेन काम? मेन काम था चुनाव जीतना। चुनाव कहाँ आ रहे थे? अभी तो 2024 में चुनाव है ना? नहीं 2024 का चुनाव, लेकिन ये जो लोकल चुनाव होते हैं उनमें भी तो होती है बात। क्या कहेंगे कौन बनेगा? चलो मोदी जी बनेंगे। अच्छा ठीक है, जो लोग यहाँ पर इनका साफ तौर से कहना है पीएम नरेंद्र मोदी ही बनेंगे। तो देख रहे हैं किस तरीके से जो लोगों की पहचान है, लोग जानना चाहते हैं, जनता चुनना चाहती है, तो बस एक नाम निकल कर आ रहा है पीएम नरेंद्र मोदी के बाद ही पीएम नरेंद्र मोदी को ही लोग बेहतर समझते हुए दिखाई दे रहे हैं। कैमरामैन महेश के साथ NTV निष्पक्ष दिल्ली।